आपको, लेकिन हम रीसेट बटन दे रहे हैं पेरेंटिंग। कुछ रीसेट करना हो आपको अपनी पेरेंटिंग लाइफ का, कुछ ऐसा एपिसोड? I really feel my parents are always quite good. They were good. आप बाकी तो बात कर रहे हैं, child marriages are happening. They are still happening. Really don't know how to handle them. So the most scary part is whether my kid will be the right one, the right person, the you know, is it the right way I'm bringing them up? इसीलिए आज की डेट में जो यूट्यूबर्स हैं, जो ये इंस्टा की जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो बहुत जल्दी कनेक्ट करते हैं। सो लेगो इज सच अ वर्ल्ड रेनाउंड कंपनी व्हिच हैज बीन बिल्डिंग दोस स्मॉल ब्लॉक्स एंड वुडन ब्लॉक्स। हां, सडनली मतलब दैट इज सडन चेंज। वो आपका जो प्यूबर्टी वाली एज होती है, सडनली दैट चाइल्ड ग्रोज अप एंड दे स्टार्ट रियलाइजिंग दैट दे आर डिफरेंट इंडिविजुअल। एक पेरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, दूसरा पेरेंट ठीक है उसको पैसे दे रहा है। नो, दैट्स नॉट इनफ। इफ यू आर टुगेदर, इफ यू आर गिवन, इफ यू गिवन बर्थ टू अ किड, प्लीज टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। ऐसा कहा जाता है कि हमारा घर ही हमारा पहला स्कूल होता है और हमारे पेरेंट्स हमारे गुरु, और हर गुरु चाहता है कि वो अपने शिष्य को अर्जुन की तरह बनाए। बट आफ्टर विटनेसिंग द प्रेजेंट सिनेरियो, दिस थ्योरी इज अंडर द रडार ऑफ डाउट्स एंड सस्पिशन। व्हाट इज पेरेंटिंग ऑल अबाउट? द कॉन्सेप्ट ऑफ हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग, हु आर दीज नोन एज टाइगर मॉम्स, द चैलेंजेस फेस्ड बाय अ सिंगल पेरेंट। सो टुडे वी हैव विद अस डॉक्टर सुरभि गोयल विद बंचेस ऑफ पेरेंटिंग टिप्स इन कॉन्वर्सेशन विद सुप्रिया। So keep watching us and please subscribe. How are you, ma'am? I'm good. How are you? Even I'm good, ma'am. Okay. So on popular demand, we are together again. Oh, that's so nice to have you back here. Exactly. And thanks to the audience and ma'am, the love they have assured on that episode which we had towards the beginning. Yes, मतलब बहुत सारे comments आए, लोगों ने बहुत appreciate करा. So like we thought that yes, again we should be together. This is my privilege and opportunity, great opportunity showered by you. Thank you so much and the audience. Thank you. Thank you, ma'am. So ma'am, like today we are here to discuss about parenting. Yes. मतलब parenting is a roller coaster ride. Absolutely. आपको क्या लगता है? If you take it as a roller coaster ride, for some it can be very pleasurable, for others it can be scary, and for rest of them it can be very burdensome. So I think it depends on you how you take it. It can be the most beautiful thing in the world. Right. Parenting एक ऐसी चीज है जो शायद हम सबको, अगर जब जिनको नहीं मिलती है, those people who are devoid, they actually miss something in their life. And those people who are blessed, unke paas values ki badi kam hoti hai. So I really feel that parenting is a blessing, and if you agar aap usko achhi tarah nibha dete hain, nothing like it. You are actually gifting this planet Earth beautiful human beings. Right. So you have the future in your hands. Chahe wo do hi bacche ho, chahe ek hi bachcha ho, they can actually make a difference in this world. You know that well. We have so many people who have actually made difference. So bring up your children beautifully, bring them up well, and you can actually make a difference through your children also. Exactly, ma'am. Well said. Sabse difficult aspect, ma'am, parenting ka matlab yahan par aake aisa lagne lagta hai ki like hum shayad helpless ho gaye. Wo kya lagta hai aapko, wo kaun sa point hota hai? Dekhiye, sometimes there is nothing like parenting school, which yes, I really feel yes, there should without be. Any manual. Without manual. So, aap baaki to baat kar rahe hain, child marriages are happening. They are still happening. Though we are fighting with it, but it is still happening. So, abhi to apna career hi khatam nahi hua hota, pura nahi hua hota, ki shaadiyan ho jaati hain. So, it is so difficult to understand postpartum depression, and so many other things keep happening because jo female hai jo abhi tak khud ko nahi sambhal pa rahi thi, apna career dekh rahi thi, suddenly she is giving birth to a baby.
एंड शी डजंट नो हाउ टू हैंडल. तो जो सुनी सुनाई बातें होती हैं वो कर लेते हैं, जो पेरेंट्स बताते हैं, जो इन लॉज बताते हैं, हम उसके हिसाब से अपने पेरेंट्स अपने बच्चों को बड़ा कर लेते हैं. सो बच्चे कैसे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, यू रियली डोंट नो हाउ टू हैंडल देम. सो द मोस्ट स्कैरी पार्ट इज वेदर माई किड विल बी द राइट वन, द राइट पर्सन, द यू नो इज इट द राइट वे आई एम ब्रिंगिंग देम अप. क्या डांटना ठीक है, क्या बहुत ज़्यादा प्यार करना ठीक है, क्या हर चीज़ देना ठीक है, या थोड़ा रोकना ठीक है. सो ये क्वेश्चंस करते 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 बच्चे ही बड़े हो जाते हैं एंड इट इज़ समटाइम्स वेरी हार्ड टू फिगर आउट वॉट इज़ राइट वॉट इज़ रॉन्ग. सो एंड ट्रस्ट मी देर इज़ नथिंग लाइक परफेक्ट पेरेंटिंग. एवरी पेरेंट हैज़ देयर ओन वेज टू ब्रिंग देयर चिल्ड्रन अप एंड देर आर सो मेनी मिलियंस ऑफ यू नो गुड पीपल ऑन दिस अर्थ. दैट मीन्स द पेरेंट्स हैव डिफरेंट वेज टू ब्रिंग देम अप. कोई एक सिंगल एक नुस्खा नहीं है पेरेंटिंग का कि ऐसे बड़ा करेंगे तो बच्चा अच्छा ही बनेगा. देयर इज नथिंग लाइक इट. बट यस, यू हैव टू लर्न अबाउट इट, यू हैव टू नो अबाउट इट. जैसे वी आर डिस्कसिंग, सो इट्स अ ब्यूटिफुल थिंग फॉर द पेरेंट्स टू लर्न दैट हाउ टू ब्रिंग अप देयर किड्स. कहाँ पर कुछ छोटी छोटी गलतियाँ होती हैं जो हम बचा सकते हैं, जो हम रोक सकते हैं, जो हम ना करें तो शायद बच्चे बेटर तरीके से बड़े हों. एक बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है मैम, आफ्टर यू गिव बर्थ टू अ चाइल्ड, यू नो एक आइडेंटिटी चेंज होना, मतलब एक शुरू में बहुत सारे डिलेमास होते हैं आपके दिमाग में. मतलब ओके यू आर सिंगल फर्स्ट ऑफ ऑल, राइट, देन यू गेट मैरिड, उसके बाद देन टू हैव अ बेबी. तो जो आइडेंटिटी चेंज होती है, मतलब वो कितना इम्पैक्ट डालता है किसी के मेंटल हेल्थ के ऊपर, बींग अ मदर, बींग अ फादर. देखिए ऐसा मानते हैं कि जिस दिन बच्चा पैदा होता है उस दिन तो समझ में नहीं आता है कुछ. उस दिन बच्चा ही पैदा नहीं होता, एक पेरेंट भी पैदा होता है. यस, राइट, द चाइल्ड इज गिविंग बर्थ टू पेरेंट्स आल्सो, राइट. सो पेरेंट्स आर आल्सो दे कम ऑन दिस अर्थ विद देयर चाइल्ड, विद देयर चाइल्ड, राइट. सो उनका भी बिल्कुल नया नया एक्सपीरियंस होता है, राइट. सो जहाँ तक मेंटल हेल्थ का सवाल है, समटाइम्स द सपोर्ट सिस्टम, the people around them and the society around them, maybe the neighbors, maybe the in-laws, maybe their own parents, girls own parents are there, to wo somehow they handle the situation, they can actually manage things for them. But if they don't have a good support system, sometimes it is very tedious to understand what to do, kaise start kare, kya kare. Abhi bahut sari cheeze online ho gayi hain, so there the role of digital platforms, दे कम ओवर. ऑनलाइन जाओ, देखो क्या क्या होता है, बेबी शावर होता है, ये चीज़ें चाहिए होती हैं, ये सब. सो दे एक्चुअली प्रिपेयर देमसेल्व्स मेंटली एज वेल एज फिज़िकली. जो प्रेगनेंसी से पहले की जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एक्सरसाइजेस होती हैं, देयर आर सो मच हैपनिंग, एवरीथिंग इज अवेलेबल ऑनलाइन. सो इफ यू आर पोस्टेड योरसेल्फ, यू हैव पोस्टेड योरसेल्फ, अपडेटेड योरसेल्फ प्रॉपरली, आई थिंक इतनी प्रॉब्लम नहीं आती. बट येस, फिजिकली जब बच्चा सामने आता है, इट इज़ डेफिनेटली यू नो समटाइम इट्स अ बिग टास्क, बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी यू फेस. यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ बिकॉज एंड दैट्स वाई सो मेनी फीमेल्स दे गो इन टू पोस्टमार्टम, मतलब प्रेगनेंसी के बाद थोड़ा सा डिप्रेशन में चले जाती हैं बिकॉज दे रियली डोंट नो हाउ टू हैंडल देमसेल्व्स एज वेल एज द बेबी, राइट. बट सीकिंग हेल्प, आप अपने डॉक्टर से पूछिए, अपने बड़ों से पूछिए, seek help online, आपको बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं. डोंट कीप इट टू योरसेल्फ, यू हैव टू टॉक इट आउट हाउ यू फीलिंग, यू हैव टू टॉक इट टू योर हस्बैंड, टू योर स्पाउस, दे हैव टू फील इक्वली. सो हियर द रोल ऑफ स्पाउस इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि वो दोनों का बच्चा है. इट इज़ नॉट यू नो इट्स नॉट ओनली द मदर्स चाइल्ड, कि शुरुआत में सिर्फ माँ ही पालेगी, नहीं. द हस्बैंड, द स्पाउस हैज टू अंडरस्टैंड. That is why in West, they actually call the spouse when the birth, when they are delivering the baby. So they can actually see what pain the female undergoes to have that connection. And that is why the term parents, it's not father, mother, separately there's a term, the parents. Parents. Because they give birth together. They have equal contribution. Of course, mother ka jo contribution hota hai, womb mein rakhna. And pain bear karna during delivery, वो तो है ही. लेकिन father का भी equal ही contribution रहता है. और जहाँ father का equal contribution रहता है, I think the
the kids are more secure, they feel secure, and they are brought up very confident. Right. So ma'am, like whenever we talk about the parenting, about the parents, see, I believe every parent want to be his or her best version. But कोई भी ऐसा parent नहीं होगा जो सोचे कि यार मैं कुछ कमी छोड़ूं. होंगे भी शायद, but we are lucky enough to say कि शायद ऐसे नहीं होंगे. तुम ऐसे में क्या होता है कभी कभी parents over possessive भी हो जाते हैं. So like what is that limit where they need to stop? कि हम over possessive नहीं हो जाते. Like we know about helicopter parenting. Yes. Where the parents are hovering. मतलब वो सर के ऊपर ही घूमते रहते हैं 24 घंटे बच्चों के. लॉन मोवर पेरेंट्स, यस, मतलब कि वो सिखाते नहीं है बच्चों को कि यार कोई डिफिकल्टी आए तो हाउ यू नीड टू जंप एंड गेट थ्रू इट. तो लाइक मैम, और आजकल शायद ही बहुत ज़्यादा हो रहा है बिकॉज वी आर लिविंग इन न्यूक्लियर फैमिलीज एंड एज यू सेड एक बच्चा तो होता ही है. मतलब बाकी में वही हो गया है वो कि पहले 5-6 होते थे, कमिंग डाउन टू 3, कमिंग टू 2, कमिंग टू 1. तो वो कहाँ पर हमको रुकना चाहिए टू अंडरस्टैंड कि मैं ओवर पजेसिव तो नहीं हो रही हूँ. देखिए, व्हेन द चाइल्ड इज बॉर्न दे हैव टू रिमेंबर एंड दे हैव टू अंडरस्टैंड कि वो जो बच्चा आया है वो यू आर जस्ट अ मीडियम, ही हैज कम थ्रू यू नॉट फ्रॉम यू. वो उसको अपना पार्ट मान लेते हैं, अपनी प्रॉपर्टी, अपना पोजिशन मान लेते हैं. वहाँ पर गलती हो जाती है. सडनली एक वो बच्चा है जिसको आप बहुत ही प्यार से, बहुत अच्छी तरह से ब्रिंगअप कर रहे हो, वो थोड़ा सा बड़ा होके ज़रा सा जवाब देने लगता है क्योंकि उसको आपने कहीं पर रोका टोका नहीं, तो वहीं पर वो आपको खराब लगने लग जाता है सडनली. मतलब दैट इज सडन चेंज. वो आपका जो प्यूबर्टी वाली एज होती है, सडनली दैट चाइल्ड ग्रोज अप एंड दे स्टार्ट रियलाइजिंग दैट दे आर डिफरेंट इंडिविजुअल, दे हैव देयर ओन थॉट्स. आफ्टर अ सर्टन एज, आफ्टर द एज ऑफ 12 ईयर्स, इन टीन एज एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कम्स, फैंसी आइडियाज, मतलब आपकी फ्रीडम, थिंग्स लाइक फ्रीडम, थिंग्स लाइक लव, थिंग्स लाइक क्रिएटिविटी, मतलब हाउ डू यू क्रिएट योर ओन थॉट्स एंड हाउ डू यू गो अबाउट दैम. सो ऑल दीज थिंग्स दे स्टार्ट हैपनिंग एंड सडनली आप जो उस बच्चे को उस समय जैसा सिखा रहे थे, उसको कूइंग जो आपकी चल रही थी, ओ माई बेबी करके, तो वो बड़े होते हैं तो यू स्टिल वॉन्ट दैट वे, जो पॉसिबल नहीं है. सो यू ब्रिंग देम अप few things you have to remember. Number one, you have to be present for them. Aapne bachcha paida kiya hai, please don't stay away from them. You have to be present. Agar aap present nahi hai to aapko baad mein present lane padenge unke liye, unko khush karne ke liye. So better be present for them so that rest of your lives you have that connection. Presence ke saath saath you make that connection with them, which is so important. And it is so important कि आप करेक्ट करते रहते हो कनेक्ट करने से पहले. सो यू हैव टू कनेक्ट विद देम बिफोर करेक्शन. सो कनेक्शन बिफोर करेक्शन, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. थर्ड ऑफ ऑल, वो गिर रहा है, उठ रहा है, आपको पता है कुछ नहीं होगा, तो उनको अपनी प्रॉब्लम्स खुद सॉल्व करने दीजिए किसी हद तक. डोंट जस्ट कीप सॉल्विंग प्रॉब्लम्स फॉर देम. मतलब आप उसके लिए कारपेट बिछा के रखते हैं कि वो गिरे ही ना, उसको चोट ही ना लगे, बबल रैप करके. हाँ, तो अगर चोट ही नहीं लगेगी तो उसको ही विल बी सो स्केयर्ड, वो बाय डिफॉल्ट ही वोंट बी एबल टू रियलाइज कि क्या क्या ज़रूरत होती है. तो ही वोंट बी एबल टू रियलाइज कि गिरना क्या होता है, चोट लगना क्या होता है, खड़ा होना अपने आप क्या होता है. ही विल फॉल डाउन, ही विल क्राई, यू विल जस्ट पिक अप, यू विल कू हिम, लाइक यू विल कडल हिम एंड you just let him fall down and let him get up, just walk up and start walking. This is nature's law. aram se sab kuch hota hai. to usko over pamper bhi mat kariye, under pamper bhi mat kariye. aisa nahi hai ki wo gir gaya, ro raha hai, baitha hua akela ro raha hai, wo bhi nahi dekhna. haan ji, nahi, thodi der uthke aur usko chup kara lijiye. They start shouting for some toy. Tantrums, crying, yes, they do. They'll throw tantrums. वहाँ पर आपको सिर्फ ये बताना है कि your tantrums won't work. You have to cool down. The most beautiful thing is that they do understand everything. Small kids, if you talk to them directly, if you tell them properly, आप seriously किसी बच्चे को बताते हैं, मतलब आप उसको जैसे कहते हैं ना, तोतले आवाज में हम बोलते हैं ना, अल्ले अल्ले अच्छी मत करो,
इवन आप उसको फर्म तरीके से, नॉर्मल तरीके से देखकर, गुस्से में नहीं, आराम से बोलिए कि नहीं ये टॉय नहीं मिलेगा. दे विल अंडरस्टैंड, दे विल जस्ट लुक एट यू एंड दे विल अंडरस्टैंड. बट इफ यू स्केयर देम, दे विल गेट स्केयर्ड, दे विल बी स्केयर्ड फ्रॉम इनसाइड टू आस्क यू फॉर एनीथिंग. सो जस्ट एवरीथिंग शुड बी डन वेरी सटली. दे डू अंडरस्टैंड एवरीथिंग, एवरी वर्ड ऑफ यू. तो कहीं पर थोड़ा पैम्परिंग करनी है, थोड़ा सा आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड स्ट्रिक्टनेस दिखानी है, तो दैट इज द वे. एवरीथिंग इन मॉडरेशन. मॉडरेशन, यस, इट हैज टू बी बैलेंस्ड थिंग. बैलेंस्ड थिंग, बैलेंस्ड, या. सो मैम, लाइक व्हेन वी टॉक अबाउट द मॉडर्न एरा, लाइक वी आर सराउंडेड बाय सो मेनी गैजेट्स एंड टेक्नोलॉजी. इफ वी टॉक अबाउट द मॉडर्न वर्ल्ड, नाउ वी हैव इंटीग्रेटेड द स्टेम लर्निंग टूल्स. राइट, अ टॉडलर, इवन एक छोटा सा ही बच्चा होता है ना, डेढ़ दो साल का, द पेरेंट्स स्टार्ट हंटिंग फॉर दोज एजुकेशनल टॉयज. राइट, व्हेन वी टॉक अबाउट द बिग डिजिटल प्लेटफॉर्म्स लाइक दीज बिग कंपनीज, लेगो, एप्पल की अगर हम बात करते हैं, उसका इम्पैक्ट बच्चों के ऊपर कितना पड़ता है? मतलब इज इट ओके कि हम बच्चों को स्क्रीन के आगे बैठा के वर्ड गेम खिलाएं, छोटे बच्चों को, इज इट ओके? ऑल दीज लेगो है, एप्पल है, दे आर गुड कंपनीज, रिप्यूटेड कंपनीज, एंड दे हैव बीन गिविंग टू द सोसाइटी सम रियल गुड थिंग्स, वेरी इंटरेस्टिंग थिंग्स. लेगो है जैसे, सो लेगो इज सच अ वर्ल्ड रेनाउंड कंपनी विच हैज बीन बिल्डिंग दोज small blocks, haan, and wooden blocks. Haan, it's beautiful. Yes. And I have seen my son, he has been playing with Lego since almost say one and a half to 2 years old, and he's been playing, and the level of focus, the level of concentration, the level of attraction towards building that thing is so good, is so interesting, is so engaging. So of course they are good. Even for that matter, Apple has come up with many new apps and everything. To ye bahut acche hain, but yes, not affordable to everyone. They are very expensive also. Right. To theek hai, aap afford kar sakte hain, fine, go ahead, it is very good for your kid. But as I said, everything in moderation. बहुत ज़्यादा भी उसका एक्सपोजर ठीक नहीं है. दैट ही इज़ नॉट वैल्यूइंग इट देन. बहुत ज़्यादा आ जाता है तो सबसे पहले तो आपके ऊपर बर्डन आता है कि आपको खरीद के लाना है. दूसरा, द किड इज नॉट रेडी टू प्ले विद सम अदर टॉय. यस, राइट, दे आर अवॉइडिंग अदर एक्टिविटीज. वो बाहर खेलने जाना, उसका एक अलग वैल्यू है फिजिकल एक्टिविटी की, है ना. फिर उसके बाद घर वालों के साथ बैठ कर इंटरेक्ट करना, अपने फ्रेंड्स के साथ खेलना, सोशल इंट्रैक्शन. So everything has value of its own. तो उसको एक टाइम लिमिट करके और वो हम दें, चाहे वो एप्पल का आई थिंक क्या सम फायर टैबलेट, फायर टैब, यस, एप्पल टैब्स भी, हाँ. सो वो टाइम लिमिट कर देता है, सो मेनी थिंग्स. आई मीन नंबर, आई डोंट इवन नो नंबर ऑफ थिंग्स हैव बीन देयर विच आर सो यूजफुल एंड दे आर वेरी वेरी interesting. And they're effective tool also for very learning. Effective, yes. Tool for sketching and everything, using different colors, shades. Absolutely, absolutely. वो आपकी इतनी creativity आपकी इतनी निकाल के आते हैं. फिर उसके बाद आपकी resilience. I mean, कुछ टूट गया या नहीं बना तो they will be like into it कि नहीं बन जाए. So आपका जो power of concentration है, focus है, वो बहुत बढ़ाते हैं. अगर हम बच्चों को इतना ज़्यादा ला के देते हैं, if you are availing these things to them, they become so dependent on them that they really don't know what to do if that kind of Lego block is not there. Right. Right? So we have to push them for, a variety of things. That you go outside, you play, you talk to us, you yes. sit with us, you have fun with us, say jokes or whatever, have like food with us. And then this particular time, you go for that. अदरवाइज दे डोंट नो, दे इतना ज़्यादा माइंड इंग्रॉस हो जाता है उसमें कि उनको एक ही चीज़ के लिए दे विल बी रेडी फॉर दिस वर्ल्ड. दे आर ग्रोइंग टू सो फास्ट पेस्ड इन दिस वर्ल्ड. सो लास्ट में मतलब एज दे ग्रो अप, दे स्टार्ट रियलाइजिंग कि उनको इसके अलावा बाहर निकलेंगे तो दे वोंट बी एबल टू इंटरेक्ट विद पीपल, विद देयर फ्रेंड्स. तो वो बॉन्डिंग नहीं बनेगी. सो हमारे ब्रेन में प्लास्टिसिटी होती है, दैट इज कॉल्ड न्यूरोप्लास्टिसिटी. सो यू नीड टू हैव डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स टू डू
यू डू फिजिकल एक्टिविटी, यू प्ले म्यूजिक, यू डांस, यू साइकिल, एवरी फॉर एवरी थिंग यू डू, एवरी डोमेन फॉर इट एक्टिविटी यू डू, द सिनेप्सिस, द कनेक्शंस इन द ब्रेन, दे कीप ऑन फॉर्मिंग. अगर हम एक ही तरह का करते हैं तो वो कनेक्शन नहीं हो पाता कंप्लीट, नए कनेक्शंस नहीं बनते हैं. सो जो कंप्लीट फॉर्मेशन ऑफ ब्रेन है वो वेरीड एक्टिविटीज के साथ बनती है. आपने यूजुअली देखा होगा कि क्लास में जो फर्स्ट आता है ज्यादातर वो काफी चीजों में अच्छा होता है. दे विल बी गुड एट डिबेटिंग, दे विल बी गुड एट ड्राइंग, दे विल बी गुड एट टॉकिंग, यू नो, स्पोर्ट्स, है ना. दिस इज यूजुअली, दिस इज व्हाट वी सी. तो उसने अपने ब्रेन को उतना ही डेवलप, उसके पेरेंट्स ने और उसने मिलकर अपने ब्रेन को उतना डेवलप करने दिया, एक यू नो वेरीड टाइप ऑफ एक्टिविटीज रखी. सो दैट इज हाउ इट शुड बी, अ वैरायटी ऑफ एक्टिविटीज, अ वैरायटी ऑफ एक्टिविटीज. दिस विल गिव राइज टू अ कंप्लीट ब्रेन फॉर्मेशन. एंड जिसे कहते हैं ना अच्छा डेवलप ब्रेन जो होता है, इट कंप्राइजेस ऑफ गुड नंबर ऑफ न्यूरॉन्स, गुड नंबर ऑफ दोस कनेक्शंस. राइट नाउ तो यहाँ भी कनेक्शन चाहिए और यहाँ भी कनेक्शन चाहिए. तो यहाँ के कनेक्शन से यहाँ के कनेक्शन ज्यादा बनते हैं. राइट राइट. सो लाइक मैम, व्हेन वी टॉक अबाउट द जनरेशन गैप, यस, रहता ही है हमारे बीच, हमारे पेरेंट्स के बीच में, हमारे बीच, हमारे बच्चों के बीच में. बट व्हेन वी टॉक अबाउट द मिलेनियल्स एंड द जेंजीज, तो ये जनरेशन गैप मतलब एक जॉइंट जनरेशन गैप बन गया है. And it's definitely because of the technology. It is. So how, मतलब किस तरह से एक millennial एक Gen Z के point of view को समझे या एक Gen Z millennial के point of view को समझे, but it's very difficult. बहुत मुश्किल हो जाता है. That is why it is called generation gap. But मैम फिर भी मुझे लगता है, हाँ, जिस generation में हम रहे हम फिर भी अपने parents की जगह पे रख पाते थे up to some level. लेकिन Gen Z's और millennials तो very difficult combination. Yes, it is. देखिए जो जनरेशन जेड है, दे आर कॉल्ड द डिजिटल नेटिव्स, और जो मिलेनियल्स हैं दोज आर कॉल्ड डिजिटल पायनियर्स, आई थिंक, क्योंकि उनके टाइम पर डिजिटलाइजेशन शुरू हुआ था जस्ट. सो दे आर द पायनियर्स, उनके सामने वो उसके साथ, हाँ, वो मैम एवोल्यूशन जो हुआ, हाँ, था, यस यस. सो दे आर द पायनियर्स. And these people are the digital natives. मतलब इनके time पे तो पूरा आ चुका था ऐसे. They were born with it. They were born with it. तो already peak पर काफी चल रहा था. तो दोनों में काफी फर्क है. लेकिन I feel दोनों ही अपनी अपनी जगह पर काफी ठीक हैं. देखिए जैसे parents अपनी जगह पर ठीक होते हैं, बच्चे अपनी जगह पर ठीक होते हैं. और कितना generation gap होता है. But still they bond, right? ऐसे ही ये generation Z और जो millennials हैं, ये भी आराम से जलप करते हैं क्योंकि ज़्यादा कोई एक दूसरे से इंटरफेयर नहीं करता. देखिए उसमें क्या है, ये जो नया जनरेशन है, जेन ज़ी जो है दे आर वेरी मच इनटू फास्ट थिंग्स ना, दे वेरी क्विक, लाइक दे आर वेरी मच इनटू इंस्टा रील्स, एफबी रील्स, ये लोग रील्स में ज़्यादा इन्वॉल्व हैं. और जो हमारे मिलेनियल्स हैं वो अपनी पूरी स्टोरी, 3 घंटे वाली मूवी, पूरी स्टोरीज हैं यूट्यूब पे, वीडियोज हैं, लंबे लंबे वीडियोज हैं, तो वो सब देखते हैं, वो सब प्रेफर करते हैं. दे प्रेफर लिसनिंग टू देम, दे प्रेफर लाइक यू नो ऑल क्यूरेटेड थिंग्स. जैसे अपने आप को भी दिखाएंगे, सपोज एफबी पे फोटोग्राफ पोस्ट कर रहे हैं तो उसमें फिल्टर्स भी डालेंगे, अच्छे से ड्रेसअप होके और सब कुछ, यू नो एवरीथिंग इज क्यूरेटेड, एवरीथिंग इज सो परफेक्ट फॉर देम. बट ये जो जेन ज़ी है ये ऐसा नहीं है. दे लाइक समथिंग ऑथेंटिक, इनको लगता है जो जैसा है, नो फिल्टर्स. They don't like filters. They don't like perfection, to be very frank. अगर हम उनको देखें, उनके उनसे बात करें, तो they connect with rawness. इसीलिए आज की डेट में जो यूट्यूबर्स हैं, जो ये इंस्टा की जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो बहुत जल्दी कनेक्ट करते हैं क्योंकि रील्स वगैरह सब इतनी जल्दी आती हैं. एंड they connect, वो सच्चाई बताते हैं, वो लीपा पोती के बिना काम करते हैं. Unfiltered, raw. So ये जो Gen Z है ये काफ़ी unfiltered है. They are very smart generation, very particular about privacy. If you talk to my son, he knows everything about privacy. They know everything about cyberbullying. अगर cyberbullying होती है तो बड़े लोगों की होती है, मतलब जो हमारी एज के हैं या हमसे बड़े हैं. इनको तो nobody can fool them. It's so hard. So because they are natives, they know things in and out.
अगर आज आपको अपने फोन के बारे में किसी से पूछना है, यू कैन नॉट आस्क, कैन यू गो टू द यंगेस्ट किड इन योर हाउस एंड दे विल बी नोइंग इट इन एंड आउट. इट इज सो सरप्राइजिंग. सो दे आर वेरी, दे आर एक्चुअली आई फाइंड देम रिस्पॉन्सिबल. थिंग्स लाइक जेंडर इक्वालिटी, थिंग्स लाइक पोल्यूशन, थिंग्स लाइक दे आर टॉकिंग अबाउट इट, दे आर वर्किंग ऑन इट, दे रियली वॉन्ट टू गिव टाइम टू इट. तो ये सब जो चीज़ें हैं, दे कोई भी हमारी सोशल प्रॉब्लम्स होती हैं कुछ कहीं पर. आज अगर हम वी टॉक अबाउट द केस विच हैपेंड फ्यू डेज बैक कैलकटा, तो उसके लिए भी जो भी हुआ ऑनलाइन, जैसा भी प्रेजेंटेशन हुआ, जो भी हुआ, तो दे आर वेरी मच कंसर्न्ड व्हाई दिस इज हैपनिंग एंड दे विल रेज अ वॉइस अगेंस्ट इट. लेकिन मिलेनियल्स जो हैं वो थोड़े से सब्ड्यूड हैं, वो अपने थोड़ा सा दिखावे में, अपने को अपनी ब्रांडिंग करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं. राइट, दे वांट टू ब्रांड देमसेल्व्स. हाँ, एंड इवन मैम ऐसा लगता है मुझे मिलेनियल्स को ना सिर्फ आंसर देना सिखाया गया, दे वर नॉट टॉट टू क्वेश्चन. जेन ज़ीज़ आप देखिए, दे विल क्वेश्चन, दे विल क्वेश्चन करते हैं, दे इंक्वायर. यस यस, बिकॉज एक्सपोजर बहुत ज़बरदस्त है. पेरेंट्स के हाथ बहुत ज्यादा लगे नहीं, वो पेरेंट्स कुडंट कंट्रोल देम, क्योंकि बहुत डंडों से और स्लिपर से पिटाई नहीं हुई. एग्जैक्टली. बहुत मतलब बचपन से अगर खाना भी खिलाया गया तो फोन दिखाकर, राइट. सो दे नो द होल वर्ल्ड, दे नो वर्ल्ड अराउंड देम. थोड़ा सा ये जरूर है कि जो ये जेन ज़ीज़ हैं, सोशल इंट्रैक्शंस में थोड़े वीक रहते हैं, वन टू वन इंट्रैक्शन में. Those feelings, those real human feelings, emotions, they're not able to express. They're not able to express. Yes, right. So whatever feeling they have, and probably this is the reason number of cases of depression and anxiety, this is increasing. Because they want to do things, but because they're brought up is a little different, and watching the screen has actually created so much, tension or so much disturbance somewhere in the brain. The fear of being missing out. So many things are. FOMO है, JOMO है, मतलब बहुत सारी चीजें होती हैं. तो ये सब की वजह से the level of anxiety, the level of impulsiveness is very high. Very high amongst them. Though they are genuine, I really appreciate them. But yeah, I feel sad for them because they have to talk it out. They have to connect. Before anything, they have to connect to surroundings, connect to the world. Basically, ma'am, like what I felt, it was ki humko na unke level pe aana padta hai. Aap unse ek statement de do unke level par aakar ke, then they come out. Lekin wo usse pehle itna indifferent rahenge na, matlab aise unhone ek aise ek bolte na ek web sa, ek aise boundary wall se bana kar rakhte hain wo log. Aur aap thoda sa bhi pehel karoge na, you'll just take a step. मतलब फिर तो वो ऐसे सुनाते हैं आपको बातें कि आप इमेजिन नहीं कर पाते कि यार ये बच्चा इतना मुझ पे भरोसा करके मुझे बता रहा है. एब्सोल्युटली. तो ये कई बार हुआ है, तो लगता भी बड़ा सरप्राइजिंग, बट यस. तो मिलेनियल्स और जेन ज़ीज़ दोनों अपनी अपनी जगह पर सही हैं, अच्छे हैं, एंड द ओनली थिंग इज दैट दे हैव टू लिटिल स्पिल आउट देयर हार्ट. कहीं ना कहीं पर कुछ दिल खोल के बात करें तो प्रॉब्ली दे कैन डू बेटर, आई फील. So ma'am, like when we talk about academics, a very crucial aspect in the life of a child and definitely a parent. Like academics saath mein karna padta hai, milke karna padta hai. Basic question that I have here is that ki hame kab tak, kahan tak aur kitna us bacche ko supervise karna chahiye. Means you'll find the parents are there sitting along with the child. Matlab maine kai ma'am dekhe, even students who are studying in class 12th, agar mummy saath mein baithi hongi tabhi wo bachcha 2-3 baje tak aaram se pad lega. The only thing is that mother should be sitting next to her. Mummy nahi baithi hongi to wo nahi padhega. To matlab ye cheez kahan tak humko control karni chahiye? Kya hona chahiye? Dekhiye, isme main wahi bolti hu hamesha ki control matter nahi karta. There is nothing like controlling. Thoda sa supervision kafi hai. The only thing is ki jab aap kisi bacche ko, jaise ek chhota sa example hai. Suppose we are sitting here and I tell you that Supriya, don't look at the horse here. Don't look at it. And I keep talking to you. What will happen? वही देखूंगी मैं. Right? तो जो चीज़ हम मना करते हैं ना, सबसे ज़्यादा ध्यान उस पर ही जाता है. उस पर ही जाता है.
और ये बहुत कॉमन है, मतलब ये आपके साथ है, मेरे साथ है, सबके साथ है, इट इज़ नॉट ओनली विद द किड्स. सो द मोर वी नैग देम कि पढ़ो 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 पढ़ो, दे वोंट. खेलो मत खेलो मत, दे विल. टीवी मत देखो, दे विल. तो वो जो नैगिंग है, कंटिन्यूस नैगिंग है, स्पेशली आपने बोला हेलीकॉप्टर पेरेंट्स, कि तुम अब क्या कर रहे हो, अभी कहाँ पर हो, हाँ तुम्हारी लाइव लोकेशन क्या है, सेंड मी द लाइव लोकेशन. यस मैम. बच्चा 18 साल का हो गया, एंड स्टिल यू वांट, आपने बाहर भेज दिया उसको, स्टिल यू वांट द लाइव लोकेशन. यू हैव टू ट्रस्ट देम, यू हैव टू ब्रिंग देम अप लाइक दैट, कि वो बाहर जाएंगे तो हमको नहीं पूछेंगे. वो बच्चा आज फोन स्विच ऑफ कर देता, आप क्या कर लोगे? क्यों, मतलब वो तो कई बार बच्चे बेचारे इतने स्वीट होते हैं, मासूम होते हैं, कि दे विल जस्ट टेल कि हाँ भाई हम यहाँ पर है. बट सम किड्स दे गेट इरिटेटेड कि भाई दे कांट ट्रस्ट अस. तो गलतियाँ भी होंगी. आज का एटमॉस्फेयर ऐसा है कि पेरेंट्स भी डरे हैं. आई डोंट ब्लेम द पेरेंट्स कंप्लीटली, बट येस आई थिंक द ब्रॉटअप शुड बी लाइक दैट. दे शुड बी कॉन्फिडेंट इनफ, दे शुड हैव अ हेड ऑन देयर शोल्डर कि कर क्या रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, व्हाट इज राइट व्हाट इज रॉन्ग फॉर देम. तो उनको कितना रोकना है, कैसे बैठा के पढ़ना पढ़ाना है, दैट इज सब बात की बात है. सबसे पहले तो हमको वी हैव टू बी अश्योर्ड दैट दे आर बीइंग ब्रॉट अप इन द राइट वे. फेथ इन योर पेरेंट, फेथ है एक जो कनेक्शन है ना, वो कनेक्शन बनाना बहुत ज़रूरी है. उसके बाद अगर आप चाहते हो बच्चा पढ़े, तो आप एक लिमिट तक उसके साथ बैठो ताकि वो इंक्विजिटिवनेस बनी रहे. कि हाँ ये वाला है, ओके आई आई टेल यू, आई रीड दिस चैप्टर आउट टू यू एंड सी दिस इज सो इंटरेस्टिंग. यू एक्चुअली हैव टू गिव टाइम टू योर किड्स ओनली टिल मे बी थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास मैक्सिमम, राइट मैम. इसके बाद जरूरत नहीं है. यू हैव टू लिटिल सुपरवाइज, उसमें भी सुपरविजन की जरूरत है. जस्ट मेक थिंग्स इंटरेस्टिंग. एक कोई चैप्टर कभी आप उठा के पढ़ा दो, या कुछ पेरेंट्स नहीं भी पढ़ा पाते, इट्स ओके. जस्ट टेल देम कि एक चैप्टर को तुम दो बार पढ़ोगे तो तुम्हें चैप्टर भी समझ में आ जाएगा. लेकिन वो पेरेंट्स जो सीधा ट्यूशंस भेज देते हैं और या फिर ट्यूटर को घर में बुला के और बोल देते हैं कि तुम पढ़ाओ मैं ज़रा जाके आती हूँ, वो सही नहीं है. बिकॉज देन द किड थिंक्स कि ठीक है पढ़ेंगे तो ठीक है, नहीं पढ़ेंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, नोबडी केयर्स. तो जस्ट मेक श्योर प्यार से और थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना फर्मनेस के साथ आप उसको साथ बिठा के और बोलो कि ये तो पढ़ाई तो करनी है. कुछ कई बार इरिटेशन होता है, कई बार कोई गुस्सा होता है, यू जस्ट हैव टू टॉक इट आउट, टॉक टू देम, लेट देम टॉक, बात करो बैठ के. राइट, व्हेन दे टॉक जस्ट लिसन टू देम क्वाइटली. देन जैसे उसने बोला कि मेरी क्लास में आज ये हुआ, अच्छा तुम्हारी क्लास में ये हुआ, अच्छा फिर तो वो बच्चा जब ये मानता है तो कनेक्शन जब हो जाता है तब वो आपको सुनेगा, तब आप तब उसको लगता है कि हाँ दे आर एन अथॉरिटी, आई फील सिक्योर विद देम. जब आप पहली नैक करने लगते हो तो उसको अपने और आप मतलब अपने साथ के लोग और आप में कोई खास फर्क तो समझ में नहीं आता. उसको लगता है वो भी नैक करते हैं, वो भी बोलते हैं कि तू ऐसे कर ले ये कर ले, तो वो आपको उस लेवल पर नहीं समझता. तो उसको एक कनेक्शन होना चाहिए पेरेंट्स और बच्चे, ताकि वो सुने आपकी बात, आप क्या कह रहे हैं. यू शुड ही शुड फील दैट यू नो बेटर देन हिम. आराम से बैठा के, आई एम टेलिंग यू अनएजुकेटेड पेरेंट्स भी होते हैं, बट दे आर सो गुड, दे आर सो गुड विद पेरेंटिंग, क्योंकि वो उसको करने देते हैं जो वो कर रहा है. फिर आके प्यार से बोल देंगे बेटा सुबह से नहीं पढ़ा, अब थोड़ी देर पढ़ ले, बस काफ़ी. नहीं पढ़ता तो ठीक है, बाद में जब मार्क्स, देखो तुम्हारे मार्क्स कम आए थे, मैंने कहा था पढ़ लेना. तो यू हैव टू बी वेरी वेरी कूल, यू कैन नॉट पुश किड्स टू स्टडी. जबरदस्ती विद प्रेशर नथिंग विल वर्क, इट विल ब्रेक. उसके बाद थोड़ा सा रिवॉर्ड्स, कुछ रिवॉर्ड्स टाइप के रखो कि थोड़ी देर पढ़ो तो फिर अपन बाहर जाएंगे खेलेंगे, विल प्ले बैडमिंटन और प्रॉब्ली आई लेट यू गो विद योर फ्रेंड्स, कुछ कुछ इस तरह से करके जस्ट रीइंफोर्समेंट पॉजिटिव थोड़ा सा मिलता रहे बच्चों. बिल्कुल. लाइक मैम आजकल का तो ट्रेंड ही है, लाइक एवरीबॉडी वांट्स टू वर्क,
वी हैव वर्किंग पेरेंट्स नाउ, वी हैव राइट, या तो ऐसे में एक सवाल आता है कि बच्चे फिर किसके भरोसे, बोथ द पेरेंट्स आर वर्किंग, फिर क्या करा जाए? नहीं तो ऐसे में यू हैव टू हैव सम कोपिंग मैकेनिज्म्स कि इससे कैसे, इस सिचुएशन से कैसे कोप करा जाए. देर आर सो मेनी थिंग्स. ऐसा नहीं है कि बोथ द पेरेंट्स आर वर्किंग तो आप मतलब वी नो दैट बहुत जगह क्रचेस होते हैं, बहुत अच्छे क्रचेस चलते हैं. यू कैन कॉन्टैक्ट द क्रचेस जहाँ पर आपको 24/7 का वीडियो फुटेज वगैरह सब मिलता है. आप उसको एक्सेस कर सकते हैं. यू कैन एक्चुअली सी योर चाइल्ड लाइव. एक ये तरीका होता है. बाकी यू हैव योर इन लॉज, योर पेरेंट्स एट होम हु कैन एक्चुअली टेक केयर. एक हेल्प रख दें तो अगर इतना ही ज़रूरी है आपका काम करना तो ओके. कहीं ना कहीं पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है. यू हैव टू कीप अ हेल्प जो आपके पेरेंट्स के साथ रहे और बच्चे को, बच्चे का ध्यान रखे, आपके पेरेंट्स का भी रखे. सो एंड आई थिंक वन ऑफ द ईजिएस्ट वेज इज दैट यू जस्ट हैव टू गिव दैट चाइल्ड 1 to 2 years in the beginning, 100% attention. उसमें the mother or the father, they have to stop their job. Stay with the child. Once the child starts speaking up, दर्द हो रहा है, शुशु जाना है, पॉटी जाना है, भूख लगी है, उसके बाद you can actually, you can start. They can actually tell what they are feeling. Yes. नहीं तो आप बहुत छोटे बच्चे को कहीं पर छोड़ते हो. इट इज सो सो इनसिक्योर, सो वेरी रिस्की. हां, वेरी रिस्की. यू नेवर नो व्हाट दे आर फीडिंग द चाइल्ड विद. दैट्स व्हाट. सो इट इज वेरी, आप किसी क्रच में छोड़ते हैं चलो फिर सिक्योर रहता है, बट आप किसी मेट के साथ या किसी डोमेस्टिक हेल्प के साथ अगर आप छोड़ रहे हैं और आप सुबह से शाम तक उसके साथ ही है तो फर्स्ट ऑफ ऑल दे वोंट टेक केयर प्रॉपरली. बहुत ही रेयर, बहुत कम ऐसे होते हैं जो कि बहुत अच्छे से रखते हैं. एंड यू आर लकी देन. हाँ, यू आर लकी इफ यू गेट सच अ पर्सन. और अदरवाइज नहीं तो आपकी कितने भी आप वीडियोज वो कैमराज लगा लें, कुछ भी कर लें, यू कैन नॉट से दैट योर चाइल्ड इज सिक्योर. यू कैन नॉट लीव. तो आई वुड रिक्वेस्ट कि बच्चे पैदा करें तो प्लीज इस कॉन्फिडेंस के साथ करें दैट आई विल गिव देम टाइम. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज वो जो शुरुआत का टाइम होता है, सडनली बच्चा डिटैच हो जाता है अपनी मदर से. सडनली मदर काम पे जाने लगती है, ना वो तैयार होती है मेंटली बच्चे को छोड़ने के लिए, ना बच्चा तैयार होता है मदर से अलग होने के लिए. कहाँ तो 9 महीने वूम में रहता है और कहाँ एकदम से अलग हो जाता है. वो नहीं होना चाहिए. तो कई बार वी आर रेजिंग मेंटली इनसिक्योर अनस्टेबल चिल्ड्रन व्हेन वी डू दिस. तो मुझे लगता है कि इतना अनडूएबल नहीं है, ये इतना इम्पॉसिबल नहीं है, नहीं ये करना है. तो ठीक है, थोड़ा टाइम, मे बी साल, 2 साल, 1.5 साल आप थोड़े से कम में रह लो, बट स्टे विद दैट किड, स्टे विद द चाइल्ड, इट्स वेरी इम्पोर्टेंट. तो अदरवाइज यू हैव अदर थिंग्स, यू हैव योर फैमिली एंड द क्रेच एंड सम नाइस प्लेसेस वेयर यू कैन एक्चुअली लीव द किड. एक और चीज आती है मैम इसी में, सिंगल पेरेंटिंग, the concept of single parenting. See, whatever the parents are going through, that is why they took the decision ki theek hai, separation is the best way out. Theek hai, aap to hai jo bhi hai, aap seh rahe ho, aap jhel rahe ho, but what about the child? Matlab wo bachcha sab kuch dekhta bhi hai, sunta bhi hai, wo kuch bolta nahi hai, but he has lot many things inside, express nahi karta hai. Even like there are cases, you know, when they know it ki hamare parents jo hai sirf abhi hamare liye saath mein hai. Matlab hota na ek baar ki parents aise wale cases hote hain ki our parents are together just for our sake, ki hum jab thode bade ho jayenge they'll separate out. To is condition mein matlab us bacche ka bringing, us bacche ki mental growth kitna impact hota hai un sab cheezon ke upar? bahut zyada matlab it's unimaginable. एक सिंपल सा लॉजिक है कि जब बच्चा ही एक मेल और फीमेल, मदर और फादर के साथ आने से ही वो बनता है, तो ही नीड्स बोथ. ही नीड्स बोथ. कहीं ना कहीं पर सिंगल पेरेंटिंग में कुछ छोटी मोटी कमी तो रह ही जाती है. आप कितना कर लो, कितना भी कर लीजिए. तो मैं तो आज अगर इफ दीज यंग पेरेंट्स आर लिसनिंग टू मी,
सीरियसली आई एम टेलिंग यू कि अपनी अपनी ईगोज अपने पास रखिए, ये जिसको आप धरती पर लाए हैं प्लीज़ जस्ट गिव टाइम टू देम, कम क्लोज़र, गिव अप योर ईगोज, गिव अप योर इश्यूज, एवरीथिंग, जस्ट कम क्लोज़र एंड रेज दिस किड, उसको बड़ा प्यार से करिए, इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट. सिंगल पेरेंटिंग आसान नहीं है, सिंगल पेरेंटिंग बहुत मुश्किल है. ऐसा नहीं है कि हो नहीं पाती है, ऑब्वियसली बहुत सारे सिंगल पेरेंट्स होते हैं जिनकी मजबूरी भी होती है, इफ़ द स्पाउस इज़ नो मोर तो उनकी मजबूरी है, जो बच्चा शुरू से देखता है मजबूरी है. बट व्हेन दे फाइट इन फ्रंट ऑफ द किड, व्हेन दे आर नॉट टुगेदर इन फ्रंट ऑफ द किड, या फिर इवन पोज करते हैं कि वी आर टुगेदर, वी आर टुगेदर, तो मैंने जैसे कहा दीज किड्स आर वेरी स्मार्ट. मैं कह रही हूँ ना, अगर वो छोटा सा बच्चा आपके एक्सप्रेशन से, ज़रा से एक्सप्रेशन से वो समझ जाता है कि आज तो मूड खराब है, तो आप उसके सामने कितना भी पोज कर लें, दे नो इट वेरी वेल कि कहीं पर कुछ तो ठीक नहीं है. एंड समटाइम्स दीज किड्स दे एक्चुअली ब्लेम देमसेल्व्स फॉर वॉट एवर इज हैपनिंग. सेल्फ गिल्ट भी आता है, वो गिल्ट आता है कि कहीं ये मेरी वजह से तो नहीं है, कि ये सेपरेट हो गए ये मेरी वजह से तो नहीं है. सो इस गिल्ट में वो बड़ा होता है. सो दैट इज लाइक कंप्लीट अनस्टेबल पर्सनैलिटी. इट्स नॉट अ कंप्लीट पर्सनैलिटी, इट्स नॉट अ वेरी कॉन्फिडेंट पर्सनैलिटी विच यू रेज, सच पेरेंट्स रेज. तो वो दैट्स व्हाट आई से कि जहाँ तक हो सके, इफ़ यू आर टुगेदर, इफ़ यू आर गिवन, इफ यू हैव गिवन बर्थ टू अ किड, प्लीज टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज दैट इज द फ्यूचर ऑफ दिस अर्थ जिसको आप रेज कर रहे हैं. एक पेरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, दूसरा पेरेंट ठीक है उसको पैसे दे रहा है, नो दैट्स नॉट इनफ, दैट्स नॉट डन. फादर तो, फादर का अपना वैल्यू है, मदर का अपना वैल्यू है, दोनों मिलके एक कंप्लीट ह्यूमन बीइंग बनाते हैं. सो बोथ आर नीडेड इक्वली. लेकिन नहीं बन रही, नहीं चल रहा काम, तो ऑब्वियसली दे सेपरेट. फिर वो जो रोज की लड़ाइयाँ, उससे तो बेटर है कि सेपरेट हो जाए. जैसे भी है आगे वो मैनेज करेंगे. इफ आई टॉक अबाउट एडोलेसेंट पीरियड, टीनेज की बात हम करते हैं, मतलब आई रिमेंबर मैं तो हमेशा से ही कन्फ्यूजन में रहती थी. कभी एक स्टेटमेंट ऐसा आता था कि आप अभी इतने भी बड़े नहीं हुए हो, यू कैन नॉट से लाइक दिस, यू कैन नॉट डू दिस, है ना, नहीं बोल सकते हो आप ऐसा, आप इतने बड़े नहीं हुए अभी. वहीं पे कभी एक बिल्कुल ही कॉन्ट्रडिक्टी स्टेटमेंट सुनना ही देता था मुझे, इतने बड़े हो गए हो, ये नहीं करना आता है, वो नहीं करना आता है. मतलब टीनेजर इज डेफिनेटली वन ऑफ द मोस्ट मिजरेबल पार्ट ऑफ योर लाइफ, दैट इज व्हाट आई बिलीव. तो मैम ये जो एक एडोलेसेंस एज रहता है जिसको बोला जाता है, इट्स अ टाइम ऑफ स्ट्रेस एंड स्टॉर्म. एक तो आपके ऊपर इतना हाई प्रेशर ऑफ परफॉर्मेंस, इमोशनली इतने चेंजेस आते हैं, हॉर्मोनल चेंजेस, चेंजेस टेकिंग प्लेस इन योर बॉडी. एंड इफ आई टॉक अबाउट सिंस 2005, 40% केसेस, 40% इंक्रीज इन द केसेस ऑफ मेंटल डिप्रेशन, स्पेशली अमंग्स द टीनेजर्स, इट हैज इंक्रीज्ड. तो ये एक ऐसी एज होती है ना कि मतलब कि आप, मैम अपनी आइडेंटिटी नहीं फिगर आउट कर पाते हो, और पेरेंट्स भी पता नहीं, समझ नहीं आता मुझे कैसे हैंडल करते हैं. मतलब सच में, मतलब बहुत मैम फैंसी आइडियाज भी आते हैं उस टाइम पे. उस टाइम पे ऐसा लगता है कि हम बहुत कुछ कर लेंगे, लेकिन हम कुछ कर भी नहीं पाते. 12 इयर्स के बाद आपकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आती है, और लगता है बहुत कुछ कर लेंगे, कुछ कर भी नहीं पाते. मतलब वो अजीब पीरियड होता है बहुत. दिस पीरियड इज कॉल्ड आइडेंटिटी क्राइसिस. तो द चाइल्ड इज अंडरगोइंग दैट क्राइसिस, जिसमें उसमें इंक्विजिटिवनेस बहुत होती है फॉर द ऑपोजिट सेक्स, कि व्हाट इज इट ऑल अबाउट. देन दे हैव इमेज क्राइसिस, कि मैं अच्छा लग रहा हूँ कि नहीं लग रहा, मैं अच्छी लग रही हूँ कि नहीं लग रही, एम आई लुकिंग अट्रैक्टिव. एंड स्पेशली विद दिस डिजिटल प्लेटफॉर्म्स कमिंग अप, ये जो और मतलब आ चुके हैं, अब तो बहुत ज़्यादा इमेज क्राइसिस वाला जो है ना, वो बढ़ गया है. सो दे आर वेरी वेरी पर्टिकुलर अबाउट देयर इमेज, की कैसी इमेज रहेगी, एम आई गुड, एम आई अर्निंग, विल आई बी अर्निंग लेटर, विल आई बी डूइंग गुड इन माई लाइफ. तो बहुत जल्दी बड़े हो रहे हैं बच्चे. अगर आपने देखा होगा तो जो मेनार्की की एज है वो भी बहुत कम हो गई है. हाँ जी, यस मैम. सो द फीमेल, दे हैव स्टार्टेड मेंस्ट्रुएटिंग एट अ वेरी अर्ली एज, एज अर्ली एज 8-9. दे जस्ट इन क्लास 3rd and 4th. या सो वो कहीं ना कहीं पर ये चल रहा है, विच इज़ वेरी सैड टू सी.
तो बच्चे तो जैसे आपने कहा कि कैसे हैंडल करना चाहिए, तो मैं ये कहती हूँ कि 12 इयर्स के बाद हैंडल करना बंद हो जाना चाहिए. मतलब जस्ट लेट देम बी व्हाट दे वांट टू बी, जस्ट स्टॉप हैंडलिंग, स्टॉप मैन हैंडलिंग देम. मतलब ज़्यादा उनके पीछे पड़ने से कोई मतलब नहीं है. इट्स यूजलेस टू बी आफ्टर देम. जस्ट सुपरवाइज, जस्ट बी गुड फ्रेंड्स टू देम, स्टार्ट टॉकिंग टू देम, आंसरिंग देम. अगर वो आपसे कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो आंसर, बिकॉज नया नया उनका दिमाग चलना शुरू होता है टुवर्ड्स सर्टन थिंग्स. व्हाट इज़ फ्रीडम, व्हाट इज जेंडर इक्वालिटी, व्हाट इज जेंडर बायस, एंड व्हाट इज यू नो रिलेशनशिप्स ऑल अबाउट. तो कुछ कुछ उनका एक एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग जो स्टार्ट होती है, तो वो उससे उसे और डिटेल में जानना चाहते हैं. सो स्टार्ट टॉकिंग टू देम. देयर दैट इज द टाइम व्हेन यू कम क्लोजर टू देम एंड बी फ्रेंड्स विद देम. Try to understand their thinking, how they are thinking, what they are thinking. So that is how you can come closer to them. You can actually guide them. That is the time when you start talking about your own childhood, your own mistakes you made. So this, that they can must connect. Yes, they must, ma'am. So, the parents. So that they can connect with you. आप मतलब वो आपको नहीं तो बहुत high level पे रखते हैं, वो आपको कम से कम अपने एक level पे ले आते हैं कि मैं इनसे बात कर सकता हूँ. तो तभी अपनी गलती भी बताएगा, अपनी गलती तब बताते हैं. तो वो जो कनेक्शन होता है कि अरे इतने कम नंबर, मेरे तो और भी कम नंबर आए थे. अगर एक ये लाइन बोल दें पेरेंट्स, मैं कह रही हूँ नहीं भी आया हूँ, लेकिन पेरेंट्स की अपनी को इतनी बड़ी होती है भाई कि तुमको पता है हम तो भाई हमारे तो बहुत अच्छे नंबर आते थे. आई यूज्ड टू बी द टॉपर ऑफ द क्लास. तो वो कनेक्ट नहीं कर पाता, वो उनको उतना ही डिस्टेंट कर देता है. कहते हैं इनसे मैं क्या बात करूँ, तो टॉपर थे नहीं. दे कैन नॉट अंडरस्टैंड, द पेरेंट्स कैन नॉट अंडरस्टैंड द किड. वो जब कनेक्ट करते हैं तब वो समझेंगे कि वो व्हाट ही इज अंडरगोइंग, हाउ ही इज थिंकिंग. सो लाइक मैम, नाउ वी विल हैव अ रैपिड फायर राउंड. ओके, लाइक वी हैड लास्ट टाइम. यस, फ्रेशिंग अप योर मेमोरीज. यस यस, एब्सोल्युटली. मैम, आई विल बी आस्किंग यू अ क्वेश्चन, अ स्टेटमेंट. आपको फटाफट से आंसर कर देना. व्हाट शुड बी माय मेमोरी ऑफ माय पेरेंट? मैं कैसे याद करूं, किस तरह से एक एक बच्चे को याद करना चाहिए कि मेरा पेरेंट ऐसा है? द फाइनेस्ट मेमोरी, द मोस्ट ब्यूटीफुल मेमोरी इज अ वार्म हग व्हिच नोबडी ऑन दिस अर्थ कैन गिव यू अनकंडीशनली. दैट इज द बेस्ट मेमोरी. एक जो एक हग होता है, एक जादू की जो झप्पी उनसे मिलती है, दैट्स द मोस्ट ब्यूटीफुल मेमोरी. So we all should cherish. You should cherish, and you should make such memories if your parents are there to cherish them later. Right. So suppose if provided with a reset button, मतलब मैं तो YouTube button का wait कर रही हूँ आपको, लेकिन हम reset button दे रहे हैं of parenting. कुछ reset करना हो आपको अपनी parenting life का, कुछ ऐसा episode. I really feel my parents were always quite good. They were perfect. You parents. As a parent. Me as a parent. Maybe a little more time for my kids I would have given. I did give a lot of time. I gave up my career, but I feel that I should have talked to them more. I thought that they don't understand anything. They now, you know, now is the age when I know that they understand. I should have talked more to them. I should have connected more. I should have understood them more. So wo mujhe kami lagti hai कहीं ना कहीं पर. वर्किंग विद बिल्कुल. राइट मॉम. नेक्स्ट वन, व्हाट डू यू थिंक एज अ मदर ऑफ अ डॉटर, अ मदर मस्ट टीच हर डॉटर, ये तो मेरी बेटी को जरूर आना चाहिए. बहुत सारी चीजें हैं वैसे तो जो आपको लगता है बेस्ट. लेकिन यस, शी शुड बी एबल टू स्टैंड अप फॉर हरसेल्फ. शी शुड बी दैट कॉन्फिडेंट एज अ ह्यूमन बीइंग, एज अ फीमेल, कि शी शुड बी स्टैंडिंग अप फॉर हरसेल्फ फॉर एनीथिंग रॉन्ग हैपनिंग अराउंड हर एंड फॉर हर फ्रीडम. आई फील दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, क्योंकि आई हैव सीन फीमेल्स आर ब्रॉट अप विद सो मच ऑफ लव एंड केयर, एंड वंस दे स्टेप आउट ऑफ द हाउस दे आर सो वल्नरेबल, दे आर क्वाइट. सो उनको हर चीज में चुप नहीं रखना. लेट देम स्पीक अप, लेट देम से द राइट थिंग, व्हाटएवर दे फील.
and they should be confident enough that they will be able to speak up. Nobody can mess with them. They should be given this confidence. Right. Ki parents bole hum tumhare saath hain. Of course, doing all the right things, that we are always there with you. Just stay confident. Just don't keep, because if we talk about the case which happened in Calcutta. Recently in Kolkata. Maha Parbi, that girl, it's like, I don't know how true that is, but she was suffering. She was suffering for the last almost past 2 months. She was being little, harassed because she knew about some stuff. So you have to be smart enough to come out of that that vicious circle, and you shouldn't fall prey to it. तो आपको अपने डॉक्टर को इतना स्मार्टली रेस करना पड़ेगा कि स्पीक अप. अगर कहीं पर सपोज एक छोटी सी बात है, सपोज आप एक घर में हैं, आपने एक मेड को कुछ चुराते हुए देख लिया, है ना. सो जस्ट बीइंग स्केयर्ड दैट वो मेड को कोई कुछ कहे कह दे या बाहर निकाल दे, वो छोड़ के चली जाएगी, वो छोड़ के चली जाएगी, तो आप चुप रहेंगे. तो वो जो गलत है उसको और शय मिल गई. ये छोटी सी बात है. या फिर आप बाहर गए एंड somebody looked at you, maybe touched you, and you just thought कि चलता है, let it go. हाँ, कौन मुंह लगे, कौन मुंह लगे, वो नहीं. So as a parent, you have to stand up and you have to tell the kid, your girl, कि don't take any nonsense. It's high time. But ma'am, here, you know, there is a fear factor again, which it is. Was there with my mother also. Like when you were telling this, मुझे वही scene याद आ रहा था. कभी ऐसा कुछ होता ना, मैं बहुत लड़ जाती थी. I was like that. But my mother used to stop always, telling me कि मत कर, कहीं कुछ ये करे ना आगे चलकर. समझ रहे हैं मैम आप? तो मतलब वो चीज़ डेफिनेटली है गर्ल्स के साथ में, कि अगर शायद आप किसी गलत को आप सामने लाते हो, हाईलाइट करते हो, आप रेज करते हो क्वेश्चन, सो यू मेक सो मेनी एनिमीज अराउंड. और वो कभी भी किसी भी मोमेंट पे दे कैन कम टू यू एंड दे कैन डू वट एवर दे फील लाइक. तो ये एक मैम डर तो है, आई डोंट फाइंड सिक्योरिटी. हाँ, लेकिन इसमें मैं, एज आई सेड दैट यू हैव टू गिव दैट कॉन्फिडेंस फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड सेकेंड ऑफ ऑल आई रियली फील दैट यू हैव टू बी फिजिकली वेरी स्ट्रांग. What I always say कि there's nothing like delicate. Delicate तो word ही हट जाना चाहिए, या delicacy के लिए use कौन होना चाहिए, जो खाने की होती है ना, बस वो. There's nothing like delicate for females. तो strong is the new delicate. That's what I say always. You have to be very strong, physically strong. Learn all those martial arts and सिखाओ बच्चों को. सिखाओ. It's high time. Why not? Let them fight for themselves. तो वो कहीं ना कहीं पर, जब आप इतने फिजिकली स्ट्रांग होते हो ना, आप नहीं दबते हो. यू कैन नॉट टेक द रॉन्ग. कुछ भी गलत हो रहा होता है, आप उसके खिलाफ आवाज उठाते हो, बिकॉज आप में दम है. तो मतलब बाकी तो और तो बात ही छोड़ो, जब पेरेंट्स से ही आप लड़ जाते हो काफी चीजों के लिए, तो आप छोटा, मतलब इतना कुछ गलत होता रहता है, वो आप कैसे सहन कर सकते हो? नहीं कर सकते. सो मेक देम कॉन्फिडेंट, मेक देम फिजिकली वेरी वेरी स्ट्रांग. And give them lots of love so that they maintain their inner sanity. जो अंदर एक female के अंदर एक compassion होता है, प्यार होता है, ममत्व होता है, वो males में इतना नहीं होता है. That should be maintained, because ultimately they are mother, they will be mothers, they will be, you know, taking care of a baby sometime in their life. Right now. So like when we talk about taking care. हर किसी का ध्यान रखना चाहिए. अपने पेरेंट्स का ध्यान रखो, अपने बच्चों का ध्यान रखो, जिस वर्क प्लेस पे आप जा रहे हो अपने प्रोफेशन का ध्यान रखो. हाउ टू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एज अ पेरेंट? बहुत इजी है, वो सबसे इजी है. अच्छा, और वही कैसे, ये बताइए. वही हम करते नहीं हैं एज मदर्स, वही करते नहीं हैं. वो काफी लेट जाके समझ में आता है कि ओ नो, हमने खुद को तो टाइम दिया ही नहीं. सो गिव टाइम टू योरसेल्फ, दैट इज द मेन थिंग. And how? Keep yourself fit. Because ek bar you cross your 30, 35 years of age, uske baad once you are mother, your body starts changing. By the age of 40 or something, your body completely changes. Aapke joints hain, aapka menstrual cycle hai, aapke body type hai,
सब कुछ आपकी स्किन है, सब कुछ चेंज होता रहता है. सो गिव टाइम टू योर सेल्फ, कीप योर सेल्फ फिजिकली एंड मेंटली फिट, स्टे हैप्पी, क्योंकि हर चीज का सोल्यूशन है. ऑलवेज रिमेंबर दिस, यू जस्ट हैव टू पुट लिटिल माइंड इनटू इट. कि हर एक के साथ, हर फीमेल के साथ कुछ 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 प्रॉब्लम होती है, तो हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है. यू जस्ट हैव टू टॉक इट आउट टू योर फ्रेंड, टू योर पेरेंट्स, टू योर इन-लॉज, टू योर मे बी अ काउंसलर, सम प्रोफेशनल. तो जो भी आपको प्रॉब्लम है उसके हिसाब से, अगर आपको लगातार वो प्रॉब्लम चल रही है, जस्ट टॉक इट आउट, टेक केयर, टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ, टेक गुड, गिव टाइम टू योरसेल्फ फिजिकली एज वेल एज मेंटली. अपने खुशी से, अपना आराम से बैठ के एक कप चाय बनाओ, आराम से बालकनी में बैठ के वॉच व्हाटएवर यू वांट टू वॉच, गिव सम टाइम टू योरसेल्फ सो दैट यहां पर आप ठीक रहो और आप बाकी सबको फिर ठीक रख सको. वेरी इंपॉर्टेंट. या सो मैम, एज ऑलवेज आई वांट अ ब्यूटीफुल मैसेज फॉर ऑल अ पेरेंट्स फ्रॉम योर साइड. सो टू एवरी पेरेंट आई से that connect with your children. It is very important to connect with them before correcting them. Unse connect karke unke level pe aake unko samjhiye, unse baat kariye. Each kid is beautiful. They are so naive, so simple, so vulnerable at heart that they are scared to talk to you. Talk to them, have fun time with them, because ye jo khushi ke pal hain यही उनकी बहुत सुंदर यादगार बनके उनको कॉन्फिडेंट बनाते हैं. एंड जहाँ तक हो सके, स्टे इन लव, स्टे टुगेदर एज हस्बैंड एंड वाइफ. आप दोनों इकट्ठे रहेंगे एज पेरेंट्स, यू कैन एक्चुअली रेज मोर कॉन्फिडेंट, मोर स्टेबल एंड सिक्योर चाइल्ड. तो गिव अ लॉट ऑफ लव, क्योंकि वो कहते हैं ना कि आई ऑलवेज से इफ द फादर गिव्स अ लॉट ऑफ लव टू मदर, that love comes back and it is distributed to the kids in double, triple, multiple levels. So that is the way. Agar aap apni wife ko bahut pyar dete hain to aapki wife bahut sara pyar aapko lautati bhi hai aur aapke bachchon mein baantti hai. And that is how the kids are grown up. Nahi to nagging mothers rehti hain. So give a lot of love to your wife and respect to them. Because that is what I have seen. जहाँ पर respect नहीं है वहाँ पर भी कमियाँ रह जाती हैं. So love and respect between husband and wife and lot of attention, your presence and patience with your kids. So ma'am, thank you so much. Thank you. This is something I love. Again, a child. Yeah, which needs lot of love and care. Lot of love and care. Yes, I will definitely give a lot of love and care. This is beautiful. Thank you so much, and thanks for giving me this opportunity, this privilege. Thank you, ma'am. Means a lot. Thank you. Same here, ma'am. I'm full of gratitude to you. It's always so positive. मतलब मुझे नहीं पता आप कितने excited रहते हैं, but मैं बहुत excited रहती हूँ. मतलब मुझे ना ज़्यादा coax नहीं करना पड़ता है. मतलब many a times it happens that I am being forced to go. Yes. But when it's Dr. Surbhi Goyal. तो मुझे ऐसे पीछे से फोर्स करने की जरूरत नहीं पड़ती. You are such a pleasant personality. It's always great to talk to you and answer your questions. Thank you so much. Thank you. It was indeed a highly motivational and a big source of inspiration for every parent. So many myths, misconceptions, do's, don'ts, and most importantly, the beauty of parenting was discussed at length. I hope you all might have enjoyed watching it. Do like, share and subscribe, and please do comment as it helps us to grow every day. Thank you once again for watching Conversation with Supriya.